अस्सलाम वालेकुम गाइज़, हेलो एवरीवन। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब ठीक और खैरियत से होंगे। तो चलो, आपने देखा तो होगा ही मैंने क्या बनाया है। तो आज हम बनाएंगे हरा भरा चिकन। तो ये रेसिपी बहुत इजी है और जल्दी भी बनती है। तो इसके लिए हम बनाएंगे और आपको भी सिखाएंगे। तो इसको बनाने के लिए मैंने लिया एक छोटी सी कढ़ाई में मैंने डाला है तेल। ऑयल का ज़्यादा इस्तेमाल नहीं, थोड़ा ही इस्तेमाल कीजिए। अगर आपको ज़्यादा ऑयल चाहिए तो आप ज़्यादा ऑयल भी डाल सकते हो, लेकिन हम थोड़ा कम ही डालेंगे। मैंने डाला है थोड़ा सा ऑयल और ज़्यादा प्याज हमको ज़्यादा डालना है क्योंकि हमें थोड़ी ग्रेवी चाहिए, तो प्याज का इस्तेमाल थोड़ा ज़्यादा कीजिएगा। तो ये देखो, तेल में प्याज को हम अच्छे से पकने के लिए रख देंगे और ये जब अच्छे से पक जाएगा तो फिर मैं बताऊंगी आपको क्या करना है। तो गाइस, प्याज को ज़्यादा नहीं पकाना है, थोड़ा कम पकाना है। तो प्याज को हम पकने के लिए रख दिए हैं। तो ये है अभी मिक्सर का जार। तो मिक्सर में हमने डाला है थोड़ी सी कोतमीर का भी हम थोड़ा पेस्ट बनाएंगे। तो गाइज़, अगर आपके पास पालक है या कोई भी हरी वाली सब्ज़ी है तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे था मेरे पास सोया वाली सब्ज़ी। तो ये सब्ज़ी इंग्लिश में दिल भी बोलते हैं इसको, ये सोया सब्ज़ी भी बोलते हैं, शेप की सब्ज़ी भी बोलते हैं, जैसे आपकी मर्ज़ी आप बोल सकते हो। अगर आपके पास अदरक लहसुन है तो आप अदरक लहसुन अक्का डाल दीजिएगा, नहीं तो आप इसका पेस्ट भी डाल सकते हैं। और इसमें आप नींबू डालना नहीं भूलिएगा, नींबू डालना ज़रूरी है। और थोड़ा सा ज़ीरा भी डाल दीजिएगा। और ये है अभी पेस्ट अपना पूरा रेडी होके बन के आ गया है। ये हमको यही कलर का जब प्याज होगा तब आप थोड़ा सा डाल के इसमें पका लीजिएगा, ताकि हमारा प्याज और ज़्यादा कलर चेंज ना करे। तो ये थोड़ा मसाला मैंने अभी डाल दिया है इसमें, पूरा प्याज को मिक्स कर दिया है। और अब मैं डालूँगी इसमें बाकी का बचा हुआ मसाला। तो ये देखो, ये बाकी का मसाला डाल दिया है और थोड़ा जो मसाला है वो मैं चिकन मैरिनेशन में डाल दूँगी। ये देखो गाइस, कितना अच्छा हरा कलर आ गया है इसमें। हरा भरा चिकन में तो हरा कलर ज़रूरी है ना। तो ये देखो, और ये चिकन अभी ये जो हमने मिक्सर किया है ये प्याज में हम अच्छे से पकने के लिए रख देंगे। ढक के रख दीजिएगा ताकि अपना ये अच्छे से पक जाए। तो ये है हरा जो मैंने अच्छे से हरा मसाला मैंने जो किया था वो मैं इसमें डाल दूँगी। पूरा सा डाल दीजिएगा। और इसमें थोड़ा हल्दी, नमक, मिर्ची का भी इस्तेमाल कीजिएगा अगर चाहिए तो। मैंने मिर्ची नहीं डाला है, हरी मिर्ची आप पीसने में डाल सकते हैं। थोड़ा अदरक लहसुन का पेस्ट और वो मिक्स करके उसमें थोड़ा नींबू डाल दीजिए और मैरिनेशन के लिए रख दीजिएगा। तो गाइज़, अब ये देखो मेरा अच्छा ये जो मसाला है वो अच्छे से पक चुका है। अब हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर अगर चाहिए तो डाल दीजिएगा गाइज़। मैं हल्दी पाउडर के बगैर नहीं बनाती हूँ, तो मैंने डाला है इसमें हल्दी पाउडर। थोड़ा तीखापन के लिए मैं हरी मिर्ची का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, ताकि इसके लिए मैंने किया है ब्लैक पेपर का पाउडर, जो काली मिर्च है। फिर हम डालेंगे इसमें थोड़ा धनिया पाउडर और फिर हम इसमें डालेंगे थोड़ा ज़ीरा पाउडर। अगर आपको ये पाउडर पूरा स्किप करना है तो आप कर सकते हैं, क्योंकि हमारा ये ज़्यादा टेस्ट नहीं खींचेगा, क्योंकि हमारा जो हरा मसाले का टेस्ट है वो ही आएगा। लेकिन गाइज़, मैं बोलूँगी आपको थोड़ा थोड़ा ये जो मसाला है वो डालना ही है, नहीं तो हमारा चिकन अधूरा अधूरा लगता है। तो इसके लिए गाइज़ मैंने थोड़ा थोड़ा मसाला इसमें डाल दिया है। तो ये देखो, इसमें पानी पूरा सूख चुका है अभी, और ये अच्छे से मसाला पूरा प्याज में बन चुका है। तो ये अच्छे से भून के लेना है। जितना आप भूनेंगे उतना आपका मसाला अच्छे से पक जाएगा और टेस्ट भी अच्छा आ जाएगा। तो ये देखो गाइज़, ये जो है मसाला पूरा अच्छा सा सूख जाने के बाद जो मैंने चिकन मैरिनेशन के लिए रखा था तो वो अब हम डालेंगे। अगर आपके पास टाइम है तो 1 घंटा भी मैरिनेशन के लिए रख दीजिएगा गाइस। मैंने सिर्फ आधे घंटे के लिए ही रख दिया था। तो ये है अभी ये मसाला। ये कलर अलग अलग लग रहा है आपको, क्योंकि ये है, इसमें मैंने डाला है ज़्यादा अदरक लहसुन का पेस्ट और ये हरा मसाला कम डाला है। तो ये देखो, पूरा हम अच्छे से इसको मिक्स करके ले लेंगे अभी, और थोड़ा टाइम इसको पकने के लिए रख देंगे। अगर आपको पानी डालना है तो आप वो जार में से थोड़ा पानी मिक्स करके डाल सकते हैं। अगर आपको गाढ़ा ही चाहिए तो आप इसमें ऐसे ही रख दीजिएगा, थोड़ा सा टमाटर ऊपर डाल के, ये पानी अपना आप छोड़ देगा। तो आप अगर आपको टमाटो का इस्तेमाल नहीं करना है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं गाइस। लेकिन मुझे प्याज टमाटे के बगैर चिकन अधूरा लगता है, इसके लिए मैंने टमाटे का इस्तेमाल लास्ट में किया है, क्योंकि ये अब इसमें पानी छोड़ेगा और चिकन भी अच्छे से पक जाएगा।
तो ये देखो ये पूरा मिक्स करके लेना है। जितना आप चिकन को अच्छे से भूनेंगे उतना ही आपका चिकन अच्छा बनेगा गाइस। ये ही हमारा बस मसाला है और नमक डालना आप नहीं भूलिएगा। मैं भूल गई थी, इसके लिए मैंने लास्ट में डाला है। तो ये है गरम मसाला। गरम मसाला आप आखिरी में डाल दीजिएगा इसमें, ताकि अपना टेस्ट ये भी ले। तो ये देखो अब गरम मसाला डालने के बाद भी हमको चम्मच हिलाना है। जितना चम्मच आप जितना भूनेंगे ये चिकन को उतना ये टेस्टी बनता रहेगा। तो ये देखो ये ऐसे ही हमको भून के लेना है गाइस। ये बहुत टेस्टी और अमेजिंग डिश है। ये आप चपाती, रोटी या परोठा या नान जिससे भी खाएं, ये बहुत अमेजिंग लगता है। तो मैं भूल गई थी पुदीना डालने के लिए मिक्सर में, तो अब मैं क्या करूँगी, इसका अलग से पेस्ट बना के डाल दूँगी। अगर आपको चाहिए तो आप ऐसे भी करके डाल सकते हैं, क्योंकि ये बहुत अच्छा बना था, क्योंकि पुदीना का टेस्ट हमें ऊपर आया था। नहीं तो आप वैसे ही मिक्स करके डाल सकते हैं। तो गाइज़ ये मैंने अलग से मिक्स किया था और ये देखो ये कलर भी नहीं चेंज हुआ, अपना पुदीने का कलर वापस से आ जाएगा इसमें हरा, और ये टेस्ट भी बहुत अच्छा देगा हमें। तो अगर आपको चाहिए तो आप कूट के भी पुदीना डाल सकते हैं, नहीं तो ऐसे भी लास्ट में डालेंगे तो वो भी बहुत टेस्टी और अमेजिंग बनता है गाइस। ये टमाटर अपने आप पानी छोड़ेगा और ये बहुत टेस्टी बनेगा। लास्ट में आप थोड़ा डालिएगा इसमें फ्रेश क्रीम। मैंने इसके बाद नमक डाला है। अगर आपको नमक पहला ही डालने के लिए मैंने ऑलरेडी बोला है गाइस, नमक लास्ट में नहीं पहले ही डाल दीजिएगा। और ये फ्रेश क्रीम डाल के अब थोड़ा सा चाहिए तो कस्तूरी मेथी भी डाल दीजिएगा, या कोई सब्ज़ी भी डाल दीजिएगा गार्निशिंग के लिए, जैसी आपकी मर्ज़ी आप कर दीजिएगा। और ये देखो अपना चिकन पूरा रेडी होके बन गया है। ये बहुत टेस्टी और अमेजिंग बना था गाइस। ज़रूर ट्राई करके मुझे बताइएगा कैसे बना था। तो मैं मिलती हूँ आपको अगले रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, टेक केयर।